हेलो, स्वागत है आप लोग का सरस्वती क्लासेस में। एंड टुडे आई हैव ब्रॉट फॉर यू द लास्ट पार्ट ऑफ द पोएम व्हेन द लाइलैक लास्ट इन द डोरयार्ड ब्लूम्ड, composed by Walt Whitman. Walt Whitman was an American poet who composed this poem as a reaction to the assassination of then President of USA, Abraham Lincoln. A mishappening happened that day, and that mishappening was that the Venus star, the brightest star, fallen down early in that night. उस समय उस दिन जो वीनस स्टार होता है, जो वेस्टर्न स्काई में चमकता है, वो ड्रॉप डाउन हो गया था अपने समय से पहले ही। तो इट वाज द सीजन ऑफ स्प्रिंग। एवरीवेयर लाइलैक फ्लावर्स वर ब्लूमिंग। सभी जगह पे लाइलैक के फूल अच्छी तरह से विकसित हो चुके थे, खिल रहे थे। तो Walt Whitman symbolically uses Venus star for Abraham Lincoln. Venus star से उनका मतलब अब्राहम लिंकन से है, जिनकी मृत्यु समय से पहले ही हो गई है। तो वॉल्ट विटमैन बहुत ही दुखी मूड में है। साथ ही साथ उनको तभी एक चिड़े का गीत पास के एरिया से सुनाई देता है। वो चिड़ा मधुर आवाज में एक गीत गा रहा है। क्योंकि वॉल्ट विटमैन का खुद का मन दुखी है, तो उनको लग रहा है कि वो जो चिड़ा है वो भी कोई डर्ज गा रहा है, वो भी कोई शोक गीत गा रहा है। वो उस गीत का आनंद लेना चाहते हैं। बट अब्राहम लिंकन की जो मेमोरीज हैं, उनका जो मृत्यु का दुख है, वो वॉल्ट विटमैन को उस बर्ड के सॉन्ग को एंजॉय करने से रोक लेता है। बट इन 30th स्टेंजा he says, sing on, you grey brown bird. अब क्या कहते? ओ ग्रे ब्राउन बर्ड, तुम सिंग ऑन, गाते रहो। Sing from the swamps, the recesses, pour your chant from the bushes, limitless out of the dusk, out of the cedar and pine. तुम अपना वो मधुर गीत, तुम अपना वो चांट गाते रहो, बिखेरते रहो सारे में, उस सेडार के और पाइन के वृक्षों के भरे जंगल से। Sing on, dearest brother, warble your reedy song. He is addressing that bird as his brother. वो उसको अपना भाई कहकर संबोधित करते हैं और कहते हैं, Sing on, dearest brother, warble your reedy song. अपना reedy song, अपना sharp, तीखा song गाते रहो। Warble means होता है अपने हृदय की भावनाओं को व्यक्त करना। Loud human song with voice of uttermost woe. तुम्हारा ये जो सॉन्ग है वो यूनिवर्सल दुख का सॉन्ग जैसा प्रतीत होता है, जैसे कि वो सभी मनुष्य के दुख का वर्णन अपने सॉन्ग में कर रहा हो, ऐसा प्रतीत होता है। ओ लिक्विड एंड फ्री एंड टेंडर, ओ वाइल्ड एंड लूज टू माई सोल, ओ वॉन्डरस सिंगर, यू ओनली आई हियर। क्या कहते हैं? वॉल्ट विटमैन कहते हैं, ओ बर्ड, ओ टेंडर एंड शाई बर्ड, पोर ऑन योर म्यूजिक, अपना सॉन्ग गाते रहो। Yet the star holds me. यद्यपि तुम्हारे गाने का आनंद लेने से मुझे उस फॉलन स्टार की मेमोरीज रोक रही हैं। Yet the lilac with mastering odor holds me. यद्यपि लाइलाक के फूल अपनी मधुर सुगंध से मेरे को तुम्हारे गीत का आनंद लेने से रोक रहे हैं, लेकिन फिर भी तुम अपना गीत गाना जारी रखो। देखिए स्टैंजा 14। Now while I sat in the day and looked forth in the close of the day, with its light and the fields of spring and the farmers preparing their crops. अब क्या होता है? वॉल्ट विटमैन कह रहे हैं कि इट इज द टाइम ऑफ आफ्टरनून, ये आफ्टरनून का समय है। तो इस समय क्या हो रहा है? जो फार्मर्स हैं फसलें इकट्ठी कर रहे हैं अपनी, मीन्स दिन भर के भी जो कार्यकलाप हैं लोगों के, वो पैकअप कर रहे हैं उनका। तो इन द लार्ज अनकॉन्शियस सीनरी ऑफ माई लैंड with its lakes and forest in the heavenly aerial beauty. वॉल्ट विटमैन इमेजिन करते हैं कौन सी दृश्य को? जो अमेरिका के सारे दृश्य हैं, जो ब्यूटीफुल सीनरीज हैं अमेरिका की, जैसे ब्यूटीफुल लेक्स हैं, फॉरेस्ट हैं, एंड इन द हेवनली एरियल ब्यूटी। और इस समय हवा भी बहुत अच्छी चल रही है, बिल्कुल ऐसी हवा चल रही है जैसे कि स्वर्ग में चलती हो। आफ्टर द पर्टर्ब्ड विंड्स एंड द स्टॉर्म्स, क्या कह रहे हैं विटमैन? कह रहे हैं कि आफ्टर द पर्टर्ब्ड विंड्स, वो जो स्टॉर्म, वो जो भयंकर तूफान और चक्रवाती हवाएं चल रही थी, उनके चलने के बाद
इस समय अमेरिका में अच्छी हवा चल रही है। इसका क्या मतलब है? सिंबॉलिकली यहाँ पर वर्ड विटमैन बताते हैं कि इस समय अब सब शांति का माहौल है। सिविल वार हो चुकी है, वो पर्टर्ब्ड विंड्स, वो स्टॉर्म निकल चुका है अमेरिका से, अब्राहम लिंकन की हत्या भी हो चुकी है, लेकिन अब सब शांत है। अंडर द आर्चिंग हेवंस ऑफ द आफ्टरनून स्विफ्ट पासिंग। अब इस वक्त he is saying that I am sitting under the arching heaven of the afternoon and afternoon is swiftly passing. आफ्टरनून जल्दी जल्दी निकल रही है, इस वक्त शाम का समय होने ही वाला है। एंड द वॉइसेस ऑफ द चिल्ड्रन एंड वुमन, उनको आवाजें आ रही हैं, बच्चों की, महिलाओं की। द मैनी मूविंग सी टाइड्स, समुद्री लहरों की। एंड आई सा द शिप्स हाउ दे सेल्ड, और मैं देख रहा हूं कि शिप्स समुद्र में किस तरीके से सेल कर रही हैं। एंड द समर अप्रोचिंग विद रिचनेस एंड द फील्ड्स ऑल बिजी विद लेबर, और क्या क्या उनको दिख रहा है, क्या क्या सीन वो देख रहे हैं कि अब समर आने वाली है, गर्मियों का मौसम आने वाला है। एंड इट इज अप्रोचिंग विद रिचनेस एंड द फील्ड्स ऑल बिजी विद लेबर, और अब क्या होगा, समर सीजन आ जाएगा तो लोग बाग ज्यादा एक्टिव हो जाएंगे, सारे के सारे फील्ड्स जो हैं विल बिजी विद लेबर, लेबर से बिजी हो जाएंगे, फील्ड्स बिजी नहीं होंगे, लोग बाग बिजी हो जाएंगे। यहाँ पर कहते हैं कि अब लोग ज्यादा एक्टिव हो जाएंगे क्योंकि सर्दियां बीत चुकी हैं, वो स्टॉर्मी सीजन जा चुका है। एंड द इनफाइनाइट सेपरेट हाउसेस हाउ दे ऑल वेंट ऑन ईच विद इट्स मील्स एंड म्यूटिया ऑफ डेली यूजेस, और जो सेपरेट हाउसेस हैं यहाँ पर अमेरिका के, वो सब के सब अपने दैनिक क्रियाकलापों में, खाने पीने बनाने में लग गए हैं। एंड द स्ट्रीट्स हाउ दे आर थ्रॉबिंग थ्रॉप, जो अमेरिका की स्ट्रीट्स हैं, गलियां हैं, दे आर थ्रॉबिंग विद थ्रॉप, वो धड़कने लगी हैं, इट मीन्स वो भी एक्टिव हो गई हैं। एंड द सिटी इज स्पैंट देन एंड देयर, लुक, यहाँ और वहां, falling upon them all and among them all, enveloping me with the rest, appeared the cloud। लेकिन इस सारी सीनरी पर, पूरे यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका पर, मेरे ऊपर एक दुख का बादल अभी भी है। अ क्लाउड appeared the long black tail, और उसकी जो टेल है, उसकी जो पूंछ है, अभी भी दिख रही है। अभी काला दुख का गहरा बादल हमारे नेशन को छोड़कर गया नहीं है, अभी है वो, और उसकी टेल भी दिख रही है। एंड आई न्यू डेथ, इट्स थॉट एंड द सेक्रेड नॉलेज ऑफ डेथ। पहले तो वो मृत्यु को समझ नहीं पा रहे थे, उसकी क्या प्रकृति है समझ नहीं पा रहे थे, बट नाउ ही इज सेइंग दैट आई न्यू डेथ, इट्स थॉट। अब मैं डेथ को समझ चुका हूं, मैं इसकी नॉलेज रखता हूं, इस सेक्रेड डेथ की जानकारी अब मुझे है, इसके गूढ़ अर्थ को, इसके गूढ़ रहस्य को मैं अब समझ चुका हूं। देन विद द नॉलेज ऑफ डेथ एज वॉकिंग वन साइड ऑफ मी, अब वो डेथ को पर्सोनिफाई कर देते हैं। विद द नॉलेज ऑफ डेथ, डेथ की जो नॉलेज है वो एक पर्सन हो गया, एंड द थॉट ऑफ द डेथ, और जो थॉट ऑफ डेथ है वो दूसरा पर्सन हो गए, एंड दे आर क्लोजली वॉकिंग द ईच साइड ऑफ हिम। देखिए पहली दो लाइनों में, देन विद द नॉलेज ऑफ डेथ एज वॉकिंग वन साइड ऑफ मी एंड द थॉट ऑफ डेथ क्लोज वॉकिंग द अदर साइड ऑफ मी। मेरे दोनों साइड में, एक तरफ तो नॉलेज ऑफ डेथ चल रहा है, एक तरफ थॉट ऑफ डेथ चल रहा है, वो दोनों पर्सोनिफाइड कर दिए गए हैं। एंड आई इन द मिडिल एज विद कंपेनियंस एंड एज होल्डिंग द हैंड्स ऑफ कंपेनियंस, और मैं बीच में उन दोनों का हाथ पकड़े हुआ हूं, अपने कंपेनियन के साथ में चल रहा हूं। आई फ्लैट फॉर्थ टू द हाइडिंग रिसीविंग नाइट दैट टॉक नॉट, मैं उन दोनों के साथ उस रात में निकल पड़ा हूं। वो नाइट दैट टॉक्स नॉट, जो बात नहीं करती, नाइट थोड़ी ना बात करती है, मतलब कि नाइट साइलेंट है, कोई भी बात नहीं कर रहा है। डाउन टू द शोर्स ऑफ द वाटर, और कहां जा रहा हूं मैं अपने दोनों कॉमरेड्स के साथ, डाउन टू द शोर ऑफ वाटर, पानी के तट से आगे। द पाथ बाय द स्वैम्प इन द डिमनेस, उस अंधकार में, क्योंकि अब दोपहर खत्म हो गई, शाम हो गई, डस्की हो गया सारा मौसम, और मैं अपने दोनों कॉमरेड्स के साथ उस स्वैम्प एरिया में, जहां पर वो बर्ड अपना गाना गा रही है, वहां पर जा रहा हूं। टू द solemn shadowy cedar and costly pine so still, उस जंगल में जा रहा हूं जहां पर शैडोई सडार और जहां पर वो चिड़ा गाना गा रहा है।
And the singer so shy to the rest received me. The grey brown bird I know received us comrades three. And he sang the carol of death and a verse for him I love. अब हम लोग वहां पहुंच गए जंगल में। फिर क्या हुआ? वो जो सिंगर है जो गाना गा रहा है, दैट शाई बर्ड रिसीव्स अस, ही वेलकम्स अस, वो हमारा वेलकम करता है, हमको रिसीव करता है। और अब वो डेथ का गाना गा रहा है, बट इट इज द कैरोल ऑफ डेथ, डेथ की प्रशंसा में गाना गा रहा है। एंड अ वर्स फॉर हिम आई लव, और मेरे प्रिय कॉमरेड अब्राहम लिंकन के लिए वो गीत गा रहा है। अब देखिए यहाँ पर वॉल्ट विटमैन का मूड चेंज हो गया है। पहले तो वो दुख में थे, अब्राहम लिंकन की मृत्यु से उनके मन को बहुत दुख हुआ और वो उसके शोक में थे, तो उन्हें लग रहा था कि वो चिड़ा कोई डर्ज गा रहा है। बट अब उनका मूड चेंज हो गया है, अब उनकी आत्मा को थोड़ी शांति मिल गई है और अब वो ऐसा महसूस करते हैं कि ये बर्ड कोई प्रेज का गीत गा रहा है अब्राहम लिंकन के लिए। एंड द चार्म ऑफ द कैरोल रैप्ड मी, और इस कैरोल के, इस मधुर प्रशंसा भरे गीत के जो चार्म था, जो खूबसूरती थी, जो जादू था, इसने मेरे को मोह लिया। As I held as if by their hands my comrades in the night, and the voice of my spirit tallied the song of the bird, और ऐसे लगने लगा जो मैं अपने दोनों कॉमरेड्स का थॉट ऑफ डेथ एंड नॉलेज ऑफ डेथ उनका हाथ पकड़ के चला आ रहा था। मुझे ऐसा लगने लगा कि मेरी जो खुद की स्पिरिट है, मेरी खुद की आत्मा जो है, वो बर्ड के सॉन्ग से टैली कर रही है, सिंक्रोनाइज कर रही है। अब देखिए वो कौन सा सॉन्ग है जो ये बर्ड गा रहा है। ये वॉल्ट विटमैन की आत्मा भी गा रही है, दोनों का सेम सॉन्ग है, समझिए। कम लवली एंड सूदिंग डेथ, undulate round the world, serenely arriving in the day, in the night, at all to each, sooner or later, delicate death. Delicate death, तुम्हारा मैं स्वागत करता हूँ। ओह कम, ओ सूदिंग डेथ कम, डेथ को सूदिंग बता रहे हैं, कह रहे हैं कि ओ डेथ कम, जो कभी भी आ सकती है, दिन में या रात में, किसी भी वक्त आ सकती है, और अटल है, आएगी ही, इनएविटेबल है, जरूर आएगी। तो मैं तुम्हारा स्वागत करता हूं, आओ डेथ आओ। Praised be the fathomless universe, for life and joy and for objects and knowledge curious and for love, sweet love, but praise for the sure inwinding arms of cool enfolding death. ओ डेथ, मैं तुम्हारी प्रशंसा करता हूँ और प्रशंसा करता हूँ। ठीक। डार्क मदर ऑलवेज ग्लाइडिंग नियर विद सॉफ्ट फीट, डार्क मदर कह रहे हैं डेथ को, यहाँ पे कह रहे हैं कि वो हमेशा सॉफ्ट फीट से ग्लाइड करती हुई आती है। इट मीन्स उसके आने के पदचाप हमें सुनाई नहीं देते, कभी भी आ जाती है, अचानक से आ जाती है, ग्लाइड करते हुए आती है, बिना सुने, बिना आहट दिए आ जाती है। हैव नन चांटेड फॉर दी ए चैंट ऑफ फुलेस्ट वेलकम, क्या आज तक किसी ने तुम्हारे लिए स्वागत गीत नहीं गाया है? Then I chanted for thee, I glorify thee above all. मैं तुम्हारे लिए स्वागत गीत गाता हूँ, मैं तुमको ग्लोरीफाई करता हूँ। I bring thee a song that when thou must indeed come, come unfalteringly. आओ, वो सॉन्ग मैं तुमको अर्पित करूंगा जब आप आओगी। ओ डेथ, जब आओगी तो मैं तुमको वो सॉन्ग अर्पित करूंगा। Approach strong deliverance. ओ शांति प्रदान करने वाली, ओ समस्याओं से, चिंताओं से मुक्ति देने वाली। When it is so, when thou hast taken them, I joyously sing the dead, lost in the loving floating ocean of thee, laved on in the flood of thy bliss, O death. O death, तुम्हारे जो मृत्यु वाला समुद्र है, उसमें जो मृत व्यक्ति गोते लगाते हैं, उनके लिए भी मैं गीत गाता हूँ, उनके लिए भी मैं खुश हूँ। From me to thee glad serenade, ओ तुम्हारे लिए मेरे पास कुछ है, क्या है? डांसेस फॉर दी आई प्रपोज सैल्यूटिंग दी, तुम्हारे लिए डांस है, मतलब जब तुम आओगी तो मैं तुम्हारे स्वागत में नृत्य करूंगा, सैल्यूट करूंगा। एडॉर्नमेंट एंड फीस्टिंग फॉर दी, एडॉर्नमेंट प्रशंसाएं हैं, फीस्टिंग पार्टी है तुम्हारे लिए। एंड द साइड्स ऑफ द ओपन लैंडस्केप एंड द हाई स्प्रेड स्काई आर फिटिंग एंड लाइफ एंड द फील्ड्स एंड द ह्यूज एंड थॉटफुल नाइट, तुम्हारे लिए सारा आसमान है, सारा
सारी रात है और सब कुछ तुम्हारे लिए है। The night in silence under many a star, the ocean shore, and the husky whispering wave, whose voice I knew, and the sound turning to thee, O vast and well-veiled death, and the body gratefully nesting close to thee. मेरा मन तुम्हारी तरफ लग गया है और मेरी बॉडी जो है तुम्हारे आश्रम में आने के लिए तड़प रही है। Over the treetops I float thee a song, over the rising and sinking waves, over the myriad fields and the prairies wide, over the dense-packed cities all, and the teeming webs and ways. I float this carol with joy to thee, O death. इस ट्रीज के ऊपर से, इन सारे सिंकिंग वेव्स और जितनी भी ये समुद्री लहरें हैं, इनके ऊपर से, इन फील्ड्स के ऊपर से, इन घासों के मैदान के ऊपर से, इस डेंस पैक्ड सिटीज, इस घनी बसी हुई शहरों के ऊपर से, और इन सब के ऊपर से मैं तुम्हारे लिए एक कैरोल लेके आया हूं। मैं तुम्हारे लिए एक प्रशंसा का गीत लेकर आया हूं। विद जॉय टू दी ओ डेथ, ओ डेथ, बड़ी खुशी से मैं तुम्हारे लिए प्रशंसा का गीत लेकर आया हूं जो मैं तुम्हारे लिए प्रस्तुत करता हूं। तो अब हम चलते हैं स्टैंजा 15 की तरफ। टू द टैली ऑफ माई सोल, loud and strong, kept up the grey brown bird with pure deliberate notes spreading filling the night. Oh, grey brown bird, के साथ अपना सॉन्ग सिंक्रोनाइज करो और पूरी रात गाती रहो। इस पूरी रात को अपने गीत से भर दो। Loud in the pines and cedar dim, clear in the freshness moist and swamp perfume, and I with my comrades there in the night. इस सेडार और पाइन से भरे हुए फॉरेस्ट में और इस क्लियर मॉइस्चर भरी हवा में और इस मिट्टी की सुगंध में मैं अपने कॉमरेड्स के साथ यहाँ पर आज रात हूँ। While my sight dead was bound in my eyes unclosed as to long panoramas of vision, लेकिन तुम्हारे इस सुंदर गीत का आनंद लेने से मुझे एक चीज अभी रोक रही है। मैं आंखें बंद करके तुम्हारे मधुर गीत का आनंद नहीं ले पा रहा हूँ। वो क्यों? क्योंकि कुछ दृश्य अभी मेरी आंखों में चुभ रहे हैं, वो मुझे आंखें बंद करने से रोक रहे हैं। वो कौन कौन से दृश्य हैं? And I saw askant the armies, I saw as in noiseless dreams hundreds of battle flags. वो दृश्य हैं आर्मीज के, बैटलफील्ड में जो सेनाएं लड़ने के लिए खड़ी हुई हैं उनके, और उनके बैटल फ्लैग्स लगे हुए हैं। Borne through the smoke of the battles and pierced with missiles, I saw them and carried hither, yawn through the smoke and torn and bloody, and at last but a few shreds of left on the stuffs, and the stuffs all splintered and broken. यह पूरे रण क्षेत्र का वर्णन किया है कि रण क्षेत्र में आर्मीज आपस में लड़ने के लिए खड़ी हैं, उनके झंडे खड़े हैं, लेकिन वो झंडे युद्ध की विभीषिका से, युद्ध से इतने ज्यादा टॉर्न हो गए हैं, फट गए हैं, जल गए हैं, और उन युद्ध सैनिकों की जो हत्याएं हुई तो उससे जो ब्लड निकला है वो उनके झंडों पर बिखर गया है, झंडे ब्लड स्टेन्ड हो गए हैं। ये सारे दृश्य मेरी आंखों में चुभ रहे हैं और आंखें बंद करने से मुझे रोक रहे हैं। आई सा बैटल क्रॉप्सेस, मायराइड ऑफ देम, मैं रण क्षेत्र में इमेजिन कर पा रहा हूं उन बैटल क्रॉप्सेस का, उन लाशों का। मायराइड ऑफ देम, बहुत सारी हैं वो लाशें। एंड द वाइट स्केलेटन्स ऑफ यंग मैन, आई सा देम, I saw the debris of all the slain soldiers of the war. मरे हुए व्यक्तियों की लाशें, मैं सब कुछ देख पा रहा हूँ, सब कुछ इमेजिन कर पा रहा हूँ। But I saw they were not as was thought. लेकिन ये जो सब मृत हैं, ये जो सारे सैनिक मृत हो गए हैं, युद्ध में मारे गए हैं, लेकिन हम सोचते हैं बड़े दुखी होंगे, उनको बड़ा कष्ट हुआ होगा, बट ऐसा नहीं है। They themselves were full at rest. ये सब तो सब शांति को प्राप्त हो गए, मृत्यु मिल गई, इनको शांति मिल गई। They suffered not, वो अब कष्ट नहीं भोग रहे हैं। The living remained unsuffered, लेकिन जो बच गए हैं, उनके जो सगे संबंधी, उनके अपने जो जीवित बच गए हैं, वो उनकी याद में कष्ट भोग रहे हैं। The mother suffered, उनकी माताएं सफर कर रही हैं। And the wife and the child and the musing comrades suffered, and the armies that remained suffered. कौन कौन कष्ट भोग रहे हैं? उनके सगे संबंधी, उनके बच्चे, उनकी माएं, उनकी पत्नियां,
उनके साथी संगी जो जीवित रह गए हैं वो कष्ट भोग रहे हैं, और जो व्यक्ति युद्ध में मर गए हैं वो तो सारी चिंताओं कष्टों से मुक्ति पा गए हैं। तो लास्ट स्टैंजा देखते हैं इस पोयम का। स्टैंजा 16, पासिंग द विजन्स पासिंग द नाइट। अब क्या बोलते हैं पोएट, आखिरी में बोलते हैं कि अब इन विजन्स को भी पास करके, अब इन दृश्यों को भी मैं दरकिनार करके, पासिंग द नाइट, इस नाइट को पार करके, पासिंग अनलूजिंग द होल्ड्स ऑफ माय कॉमरेड्स हैंड, अभी मैंने अपने दोनों कॉमरेड्स की, कौन कौन से कॉमरेड्स, एक तो नॉलेज ऑफ डेथ, एक थॉट ऑफ डेथ, उन दोनों के हाथ अभी मैंने पकड़े हुए हैं और मैं पास किए जा रहा हूं जंगल, नाइट, सब। पासिंग द सॉन्ग ऑफ द हर्मिट बर्ड एंड द टेलिंग सॉन्ग ऑफ माई सोल। अब वो जो बर्ड थी जो सेक्लूजन में गा रही थी उसका सॉन्ग भी मैंने दरकिनार कर दिया, और विक्टोरियस सॉन्ग, डेथ आउटलेट सॉन्ग, येट वेराइंग एवर ऑल्टरिंग सॉन्ग। अब मैं केवल कौन सा सॉन्ग सुन रहा हूं, डेथ का आउटलेट सॉन्ग। डेथ का आउटलेट सॉन्ग का मतलब ये है, आउटलेट मीन्स होता है किसी चीज का निकास स्थान, तो डेथ के निकास स्थान से मिलती है रिन्यूड लाइफ। जो रिन्यूड लाइफ तभी तो आएगी जब एक बार डेथ आएगी, तो वो बताते हैं कि मैं अब केवल डेथ का आउटलेट सॉन्ग सुन रहा हूं। येट वेराइंग एवर अल्टरिंग सॉन्ग, हमेशा चेंज होता रहता है ये सॉन्ग। एज लो एंड वेलिंग, कभी धीरे होता है। येट क्लियर द नोट्स, लेकिन इसके नोट्स एकदम क्लियर हैं। राइजिंग एंड फॉलिंग, फ्लडिंग द नाइट, sadly sinking and fainting as warning and yet again bristling with joy। कभी ये डाउन होता है, कभी इसके नोट्स अप जाते हैं, लेकिन ये बात सही है क्या, that it is bristling with joy, कि डेथ जो है दुख की वजह नहीं है। डेथ का सॉन्ग इज bursting with joy, जॉय का सॉन्ग है क्योंकि मृत्यु के पश्चात पुनर्जीवन होगा। यहाँ पे आशावान है, होपफुल है, ऑप्टिमिस्टिक है वॉल्ट विटमैन। कवरिंग द अर्थ एंड फिलिंग द स्प्रेड ऑफ द हेवन, पूरे सॉन्ग ने पूरे हेवन को, पूरी धरती को कवर किया हुआ है। एज अ पावरफुल psalm in the night I heard from recess passing I leave the lilac and heart shaped leaves। अब वो कह रहे हैं अब मैं गुजर गया हूं, अब मैंने दरकिनार कर दिया है लाइलैक के फूलों को जिनकी हार्ट शेप की ग्रीन कलर की लीव्स है। I leave thee there in the dooryard, मैंने तुमको डोरयार्ड में ही छोड़ दिया। Blooming returning with spring, अभी वहां पे वो खिली हुई हैं और मैंने तुमको छोड़ दिया है वहीं कि तुम अगले सीजन में, अगले स्प्रिंग में फिर से खिलोगी। स्टार्टिंग ये होती है पोयम की कि जो लाइलैक के बुशेस हैं, लाइलैक के फूल हैं, वो उनके डोरयार्ड में उगे हुए हैं, खिले हुए हैं और वॉल्ट विटमैन उनसे बहुत ज्यादा मोहित हो रहे हैं। बट अब वो कह रहे हैं कि मैंने सब दरकिनार कर दिया, अब मेरे हाथ में सिर्फ मेरे कॉमरेड्स हैं, थॉट ऑफ डेथ एंड नॉलेज ऑफ डेथ, उन्हीं के साथ में चला जा रहा हूं और डेथ का आउटलेट सॉन्ग सुन रहा हूं। सबको मैंने दरकिनार कर दिया। आई सीज फ्रॉम माई सॉन्ग फॉर दी, फ्रॉम माई गेज ऑन दी इन द वेस्ट, फ्रंटिंग द वेस्ट, कम्यूनिंग विद दी ओ कॉमरेड, लस्ट्रस विद सिल्वर फेस इन द नाइट। अब ये कह रहे हैं ओ वेस्टर्न स्टार, ओ वीनस स्टार, ओ अब्राहम लिंकन, माई लव माई कॉमरेड, अब मैंने तुम्हारे लिए जो शोक गीत गाया था उससे भी दरकिनार खुद को कर लिया है। ईच टू कीप एंड ऑल retrievements out of the night, the song, the wondrous chant of the grey brown bird, and the telling chant, the echo aroused in my soul, with the lustrous and drooping star, with the countenance full of woe, with the holders holding my hand, nearing the call of the bird, comrades mine and I in the midst, and their memory ever to keep for the dead I loved so well. For the sweetest, wisest soul of my days and lands, and this for this dear sake, lilac and star and bird twinned with the chant of my soul, there in the fragrant pines and the cedar dusk the dim. So, in the concluding stanza of the poem, Walt Whitman reminds us of lilac bushes, lilac flowers that are blooming in spring season. फिर वो हमको रिमाइंड कराते हैं वीनस स्टार की, अब्राहम लिंकन की, फिर वो हमको रिमाइंड कराते हैं बर्ड के ब्यूटीफुल सॉन्ग की और अपने खुद के अंतर आत्मा के सॉन्ग की, और इन सभी का इंटरविंड करके
वॉल्ट विटमैन इन सबको एक साथ मिक्स करके अपनी यादों में समाते हैं और साथ में अपने दोनों कॉमरेड्स को डेथ, थॉट ऑफ डेथ एंड नॉलेज ऑफ डेथ दोनों को लेकर वो चले जा रहे हैं। तो इट वॉज योर पोएम। नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों से फिर से मिलूंगी, तब तक के लिए नमस्ते।